ढीला छोड़े, ढीला छोड़ दें, फिर से गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, छोड़ें छोड़ें छोड़ें, बहुत बढ़िया, ठीक है। फिर से गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, छोड़ें, बस, ठीक है। रिलैक्स रखेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, हाँ ठीक है, ढीला छोड़ेंगे, बिल्कुल रिलैक्स रखेंगे, ठीक है, बस। फिर से गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, छोड़ें, क्या नाक ढीला छोड़ेंगे, छोड़िए, बस। रिलैक्स रखिए, बस, ढीला छोड़िए, बस, बस। एक बार और ढीला छोड़िए, बहुत बढ़िया, हाँ ढीला छोड़िए, और हाँ गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, हाँ फिर से ढीला छोड़ें, तो सर यही वाला हिस्सा जिस हिस्से से दर्द है ना आपका, ये पूरा सल हल्का सा उभरा हुआ है, ये पोर्शन। गहरी सांस लेंगे, फिर से ढीला छोड़ दीजिए, हाँ ठीक है, यही पे दर्द हो रहा है, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ दें, ढीला, बस, छोड़ दीजिए ना, हाँ ढीला छोड़ें, बस एक बार और, ढीला छोड़ें, ढीला छोड़ दें, बस। ये तब करवट ले लें, और आगे इधर, हाँ इधर घूमेंगे, बस ऐसे रखें, हाँ ठीक है, हाँ ढीला छोड़ दें, रिलैक्स, हाँ किस साइड है ये, इसका करवट ले लीजिए, क्या है ये? वो कुछ नहीं है, एक तो माइक लगाया हुआ है, नहीं लगा शरीर को टाइट मत कीजिए, बिल्कुल भी रिलैक्स रखिएगा, रिलैक्स, हाँ रिलैक्स, बस, ठीक है, सीधे लेट जाइए, और सीधे, हाँ इधर आइए बीचों बीच, और ऐसे रखेंगे, हाँ ढीला छोड़ दीजिए, लैग, छोड़ दीजिए ढीला, हाँ बस, बस ठीक है, इधर इधर, हाँ
ढीला छोड़ दीजिए। हाँ, बहुत बढ़िया। टाइम क्या हो रहा है? 8:15 हो गया। ओके, ठीक। हाँ, ऐसे ऐसे काम करना, ठीक है। चलो छोड़ो। ले उधर उस हल्का सा करवट देंगे, उस साइड लीजिए, लीजिए थोड़ा सा उस साइड लीजिए। हाँ, नहीं गिरेंगे भाई, नहीं। हाँ, रिलैक्स रखिए। हाँ, लेटिए लेटिए लेटिए। रिलैक्स। हाथों को, दोनों हाथों को ऊपर। बस, ठीक है। उठ के सीधे बैठ जाए। और पीछे आइए, और पीछे। इस कंधे में कोई दर्द है क्या अभी? नहीं। दोनों हाथ पीछे लाइए, ऐसे। हाँ, ऐसे। हाँ, पकड़िए। ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़ दीजिए, बिल्कुल भी रिलैक्स। हाँ, रिलैक्स। बहुत बढ़िया। गर्दन इधर ढीला छोड़ें, रिलैक्स। हाँ, इस साइड ढीला छोड़ दीजिए। हाँ, इस साइड ढीला छोड़ें। करना है। दोनों हाथों को उठाएं, या नीचे करें, छोड़ दीजिए। हाँ, बहुत बढ़िया। हम्म हम्म दोनों हाथों को उठाइए फिर से। हाँ, नीचे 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 नीचे। गर्दन को पीछे लाइए, गर्दन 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 को पीछे लाइए। हाँ, पीछे लाइए। हाँ, आगे ले जाइए, नीचे झुकाइए। ठीक है, धीरे छोड़ेंगे तो लाए। और पीछे देखिए, और पीछे देखिए, और पीछे देखिए। खड़े हो जाएं। आगे झुकें। ठीक है, पीछे जाएं, इस तरह। ठीक है, गहरी सांस ले। हाँ, गहरी सांस लीजिए। ठीक है, ढीला छोड़ें। दोनों पैरों के बीच में गैप करें। हाँ, हाथ पैसे उठाएं, आंखें बंद कर लें। चक्कर तो नहीं आ रहा है आपको? चक्कर तो नहीं आ रहा है? अभी हल्का सा जो है बैक अगर उठे आदमी हाँ। हो जाता है। हाँ।